आप सभी लोगों का लर्न टाइपिंग पर स्वागत है। इस वीडियो में हम DRDO टाइपिंग टेस्ट को लेके जितने भी डाउट्स हैं आपके उस पर डिस्कशन करेंगे। तो पहले ही डाउट आता है कि सर क्वालिफाई करने के लिए कम से कम कितने वर्ड टाइप करना होगा। तो जैसा कि आपके एग्ज़ाम में ही दिया हुआ है कि आपको कम से कम 35 वर्ड पर मिनट की स्पीड चाहिए। अगर 35 वर्ड पर मिनट से स्पीड आपकी कम है तो आप एग्ज़ाम को क्वालिफाई नहीं कर पाएंगे। और 35 वर्ड पर मिनट जहाँ पे 5 की डिप्रेशन का एक वर्ड माना जाएगा। इसका मतलब है कि 1750 की स्ट्रोक्स आपको 10 मिनट में करने होंगे। इतना है तो आप क्वालिफाई होंगे। अगला डाउट मन में ये आता है कि सर 350 वर्ड यानी 1750 की स्ट्रोक्स हम तो टाइप कर देंगे, लेकिन उसमें गलती भी तो होगी। क्या गलती को माइनस कर देंगे तो हम फेल नहीं हो जाएंगे, स्पीड कम नहीं आएगी? तो नहीं, आपकी गलती डायरेक्ट माइनस नहीं होगी। आपको 10% मिस्टेक्स अलाउड हैं। अगर आप 350 वर्ड पर मिनट यानी 1750 की स्ट्रोक्स टाइप करते हैं तो उसका 10%, 350 का 10%, 35 गलती माफ़ है। तो इसमें से अभी कुछ कटेगा नहीं। 35 से कम अगर आप गलती करेंगे तो 1750 की स्ट्रोक्स ही आपका पूरा माना जाएगा। जैसे 10-15 कोई गलती करता है तो माफ़ है। तो अगर गलती 35 के अंदर है तो आप एग्ज़ाम को पास कर जाएंगे। यानी इसका मतलब ये हुआ कि अगर मिस्टेक्स अंडर कंट्रोल है तो जो आपकी स्पीड होगी वही, जो ग्रॉस स्पीड होगी वही आपकी नेट स्पीड भी आएगी और उसी से आप क्वालिफाई होंगे। अगर गलती 10% से ज़्यादा होती तो आपको एक गलती करने पर 1 वर्ड पर मिनट आपका काट लिया जाता। इसके लिए हमने पिछली वीडियो में अच्छे से डिस्कशन भी किया हुआ है कैसे स्पीड निकालनी है। जिन्होंने वो वीडियो नहीं देखा है तो देख सकते हैं। अगला जो डाउट मन में आ रहा है वो ये है कि सर पैसेज को रीटाइप करना ज़रूरी है क्या? जैसे पैसेज हमारा ख़त्म होता है उसके बाद हमें रीटाइप करना ज़रूरी है, और अगर रीटाइप करें तो कैसे करें? स्पेस देकर करें, एंटर करके, या फिर डायरेक्ट? तो इसका आंसर है कि हाँ, आपको रीटाइप करना है। देखिए बोल्ड में लिखा हुआ है, इफ़ एनी कैंडिडेट फिनिश द पैसेज बिफोर द अलॉटेड टाइम ही कैन रीस्टार्ट द सेम पैसेज एंड कंटिन्यू टाइपिंग until expiry of the time. However, candidates are advised to avoid mistakes while typing the passage on computer. मतलब कि आपको जैसे फिनिश करते हैं उसके बाद आप पैसेज को रीस्टार्ट कर सकते हैं, ठीक है, और आप ज़्यादा गलतियों से बचें, यही लिखा गया है। यानी आपको क्या करना है, पैसेज को रीटाइप करना है। अब बात आती है कि एंटर, स्पेस या डायरेक्ट चालू करें। तो जो जनरल रूल कहता है, जनरली ये होता है कि आप जहाँ पैसेज ख़त्म होता है वहाँ पे एंटर प्रेस करते हैं। एंटर प्रेस करते ही आप नई लाइन में शुरू से आ जाएंगे और वहाँ से आप पैसेज को चालू कर दीजिए। अब कई बार क्या होता है, कुछ लोग स्पेस भी दे के चालू कर देते हैं। तो अगर एग्ज़ाम हॉल में स्पेस के लिए बोला जाता है तो आप स्पेस से भी कर सकते हैं, नहीं तो जनरली इंटर प्रेस करके कर सकते हैं। अगर इसको एरर में भी काउंट करेंगे तब भी हाफ मिस्टेक होगी, तो ये चिंता करने वाली बात नहीं है। और कुछ लोग तो सोच रहे हैं कि सर पैसेज करके तुरंत सबमिट कर दें, हमारा क्या टाइम वही माना जाएगा? हमने 7 मिनट में कंप्लीट किया, 8 मिनट में कंप्लीट किया, तुरंत सबमिट कर दिया। तो ऐसा आपको नहीं करना है। अगर उसने दिया है कि पैसेज को रिस्टार्ट करना है तो आप 8 मिनट में, 7 मिनट में भी करेंगे तो उसको 10 मिनट काउंट किया जाएगा। तो ऐसा भूल कर भी मत करिए। जब उसने इंस्ट्रक्शन दिया है तो फिर आपको वो फॉलो करना है। रेलवे में NTPC में भी यही ऐसे ही रूल था कि आपका पैसेज ख़त्म होता है, आप एंटर प्रेस करके चालू करिए। अब इसके साथ एक डाउट और भी रहता है कि सर क्या पैसेज जो होगा वो 1750 की स्ट्रोक्स का ही होगा, यानी 350 वर्ड का ही होगा क्या? इससे हमें पता चल जाएगा कि हमने टाइप कर लिया है काम भर का। तो ऐसा कुछ दिया नहीं है। ये ज़रूरी नहीं है कि वो 1750 की स्ट्रोक्स का हो, बड़ा भी हो सकता है
और छोटे होने के तो चांसेस कम हैं, लेकिन 1750 का भी हो सकता है या उससे ज़्यादा भी हो सकता है, उससे हो सकता है पैसेज बड़ा मिले। ठीक है, तो आपको करना क्या है, सबमिट नहीं करना है, आप पैसेज ख़त्म करिए, फिर आगे रीटाइप करिए। कुछ लोगों में पैराग्राफिक एरर को लेके डाउट है कि पैराग्राफिक एरर क्या है, टैब और मैनुअल स्पेस की बात क्या है, इसमें क्या अंतर है। तो अगर हाफ मिस्टेक्स में इंस्ट्रक्शन में देखेंगे तो लास्ट में ये पैराग्राफिक एरर है। हाफ मिस्टेक शैल बी ट्रीटेड फॉर ईच irrational para where the space given before the starting of a paragraph is not uniform, that is paragraph given manual spaces, it means without pressing the tab key। चलिए इसको हम अच्छे से समझते हैं कि टैब की का यूज कब करना है और एंटर का यूज करना कब है, पैराग्राफ एरर को कैसे दूर करें। आइए टैब और एंटर की का यूज सही तरीके से करना सीखते हैं। देखिए, एंटर की तब प्रेस की जाती है जब वो लाइन छोड़ के नई लाइन में आना हो, तो आप एंटर प्रेस करते हैं, वो लाइन वहीं से ब्रेक होकर नई लाइन के शुरुआत में आ जाते हैं। और टैब की का यूज़ तब किया जाता है कि जब किसी पैराग्राफ के शुरू होने से पहले थोड़ा सा स्पेस हो, यह उसी की बात कर रहा है। अगर पैराग्राफ के शुरुआत में थोड़ा सा स्पेस है तो वो स्पेस आपको मैनुअली नहीं देना है, वो स्पेस बनाने के लिए आपको एक बार टैब की का यूज करना पड़ेगा। अगर आप इस पैसेज में देखेंगे तो देखिए कुछ स्पेस नहीं है शुरुआत में, तो डायरेक्ट टाइप करेंगे। लेकिन इस वाले पैसेज में आप आएंगे तो दा के पहले यहाँ पे थोड़ा सा स्पेस है, और वो स्पेस आपको स्पेस बार प्रेस करके नहीं कि 5 बार स्पेस बार प्रेस कर दिए, इस स्पेस को क्रिएट करने के लिए आपको टैब की प्रेस करना पड़ेगा। यही पैराग्राफिक एरर है। अब एक और एग्जांपल देते हैं कि इस पूरे पैसेज को कैसे करेंगे। सबसे पहले दा के पहले टैब डालेंगे, फिर टाइप करते हुए चले जाएंगे, आगे हैंड ऑफ गॉड तक आए, यहाँ पे लाइन ख़त्म हो रही है तो एंटर दाब के फिर नई लाइन में आ गए। वी के पहले फिर स्पेस है तो एंटर के बाद हम जस्ट टैब देंगे, फिर वी से टाइप करना चालू करेंगे। तो इस तरीके से आप करेंगे तो पैराग्राफिक एरर से आप बच सकते हैं। पैराग्राफ एरर हाफ एरर में काउंट होगा, बहुत बड़ी गलती नहीं है, और कोई ज़रूरी भी नहीं है कि आपको टैब की यूज करना पड़े। टैब की आप तभी यूज करेंगे जब कोई पैराग्राफ स्टार्टिंग से पहले थोड़ा सा स्पेस हो। अगर वो स्पेस नहीं है, डायरेक्ट ही स्टार्ट है, तो टैब की यूज ही नहीं करना है। अगला डाउट ये है कि बैक स्पेस का यूज़ करने पर एरर काउंट होगा या नहीं। सर ये क्लेरिफाई कर दीजिए। तो देखिए, आपके इंस्ट्रक्शन में लिखा हुआ है कैंडिडेट्स कैन यूज कीबोर्ड बैक स्पेस फॉर करेक्टिंग मिस्टेक्स व्हाइल ऑन टाइपिंग ऑन कंप्यूटर। तो आप बैक स्पेस का एकदम आराम से यूज कर सकते हैं, और बैक स्पेस यूज करने में वो एरर में नहीं काउंट होता। आपने कोई वर्ड लिखा, गलत हो गया, तुरंत बैक स्पेस से आपने ठीक कर लिया, वो एरर ठीक माना जाएगा। आपने कितना बैक स्पेस यूज किया है इसकी काउंटिंग नहीं होती है, तो आपको इससे नहीं टेंशन लेनी है, आप बैक स्पेस आप यूज करिए। अगला डाउट ये है कि सर हाईलाइट और ऑटो स्क्रॉल करके कर सकते हैं या नहीं। तो देखिए, इसके लिए उसने कुछ दिया नहीं है, और उम्मीद ये है कि हाईलाइट और ऑटो स्क्रॉल ऑफ रहेगा। 90% इसी के चांसेज हैं। आप कुछ पैसेज जो है हाईलाइट में भी कर सकते हैं, लेकिन मैक्सिमम यही प्रैक्टिस करिए। हाईलाइट ऑफ कर दीजिए और खुद से स्क्रॉल करिए। खुद से स्क्रॉल करने का मतलब है कि जैसे 5-6 लाइन ऊपर दिख रही है, जब ख़त्म होगी तो माउस से क्लिक करके उसको नीचे लाएंगे, फिर दिखने लगेगी, उसे टाइप करिए, फिर स्क्रॉल करिए, इस तरीके से। और नॉर्मली होगा भी तो स्क्रॉलिंग आपको 2-3 बार करनी पड़ सकती है। 90% यही चांस है, 10% में आ भी सकता है। अगला डाउट ये है कि सर कितनी एरर माफ़ होगी, एक बार अच्छे से समझा दीजिए। तो देखिए, 10% एरर माफ़ होगी, यानी जितना भी वर्ड आप टाइप करेंगे उसका 10% माफ़ होगा। एग्जाम्पल के तौर पे अगर आप 350 वर्ड यानी 1750 की स्ट्रोक माफ़ करते हैं तो
350 का 10% 35, 400 करते हैं तो 40, 380 करते हैं तो 38, आप 450 करते हैं तो 45, 500 वर्ड टाइप कर देते हैं तो 50। इस तरीके से इतनी एरर आपकी माफ़ होगी। और इससे ज़्यादा आप करेंगे तो एक गलती पे 1 वर्ड पर मिनट आपकी स्पीड काट ली जाएगी। आइए देखते हैं कि आप बाकी जो आपके पास 3-4 दिन बचे हुए हैं, किसी के पास ज़्यादा है, किसी के पास 2-3 दिन ही है, तो उसमें कैसे प्रैक्टिस करना है। देखिए, स्पीड अगर आपकी अच्छी हो तो आप हार्ड कीबोर्ड पे भी 2-3 घंटे प्रैक्टिस कर लीजिए। हमेशा उसी पे नहीं करना है, आप हार्ड कीबोर्ड पे 2-3 घंटे तो कर ही लीजिए, क्योंकि चांसेज होते हैं पुराने कीबोर्ड्स मिलने के, और वो पुराने कीबोर्ड्स क्या होते हैं, रखे रखे हार्ड हो जाते हैं। हाँ, हार्ड पे आपकी स्पीड कम आएगी तो बहुत फ्रस्ट्रेट नहीं होना है, बस हैबिचुअल होने के लिए, ताकि एग्ज़ाम में आए तो आप टैकल कर सकें। और कोई ज़रूरी नहीं है कि हार्ड कीबोर्ड ही मिले, लेकिन आपको खुद से प्रिपेयर करके जाना है। और आपके पास जितना भी समय बचा हुआ है उसमें बस प्रैक्टिस और प्रैक्टिस करिए। टेस्ट उठाइए, टेस्ट लगातार दीजिए, और हम खुद ही अब आपको 10-15 टेस्ट एक साथ दे देंगे कल। तो आप टेस्ट उठाइए, टेस्ट दीजिए। कुछ टेस्ट को आप रिपीट मोड में दीजिए, कुछ टेस्ट को बस एक बार दीजिए, और 20-25 मिनट के बाद आप गैप ले लेके प्रैक्टिस करते रहिए। आप स्पीड अब भी जिसके पास 3 दिन है वो भी 4-5 वर्ड पर मिनट प्रैक्टिस करके बढ़ा सकता है। तो आप टेस्ट देते रहिए। और मॉक टेस्ट कैसे देना है, देखिए, आपका जो मॉक टेस्ट होगा वो 5 मिनट का होगा, क्लियरली मेंशन्ड है। तो मॉक टेस्ट में आपको जनरली जो कीबोर्ड होता है उसको चेक करना होता है, और उसके साथ थोड़ा सा हैबिचुअल होना होता है। तो आपको अगर मॉक टेस्ट मिलता है तो उसमें पहले द क्विक ब्राउन फॉक्स जंप्स ओवर द लेजी डॉग ये प्रेस कर लीजिए। जितने नंबर्स हैं 0 से लेके 9 तक वो प्रेस करके देख लीजिए। कामा फुल स्टॉप प्रेस करके देख लीजिए कि ठीक चल रहा है या नहीं। इतना करने के बाद 1-2 लाइन उनका जो मैटर है, 2-4 लाइन, उसको भी प्रेस करके देख लीजिए। आप सेम टू सेम छापेंगे तो उससे कुछ ये नहीं है कि आपको कुछ नंबर मिलेगा। आप क्या लिखते हैं उससे कोई मतलब नहीं। हाँ, द क्विक ब्राउन फॉक्स लिखने के बाद उनकी भी 2-4 लाइन लिख के देख लीजिए, और हाथ हो सेट कर लीजिए। और कहीं अगर आपको लगता है कि किसी की में प्रॉब्लम है तो आप मॉक टेस्ट के अंदर ही कीबोर्ड को चेंज करवाइए। वेट मत करिए, आप उसी टाइम में बोल दीजिए कि सर हमारा कीबोर्ड ख़राब है, इसे चेंज कर दीजिए। और एग्ज़ाम हॉल में तो प्रेशर रहता ही रहता है, सबको रहता है, लेकिन ये नहीं है कि सबकी स्पीड गिरेगी ही। ये भी नहीं सोचना है कि प्रेशर से सबकी स्पीड कम ही आएगी। किसी को बहुत अच्छा कीबोर्ड मिलेगा, वो अच्छे से टैकल कर लेगा तो ज़्यादा भी अच्छा करके आ सकता है। तो एग्ज़ाम हॉल में क्या करना है, आपको पहले से पानी वानी पी के रखिए। और किसी की अगर धड़कनें बढ़ी हुई हैं, हाथ कांपने का कुछ प्रॉब्लम आ रहा है, तो 2-4 गहरी सांसें लीजिए, थोड़ा सा रिलैक्स होइए, और फिर टाइपिंग शुरू करिए। ठीक है। और कांपते हुए हाथों से भी आप एग्ज़ाम क्वालिफाई कर सकते हैं। बस एक बार आप टाइप करना शुरू कर दिए तो आपको बस यही ध्यान देना है कि हमें करते जाना है बेस्ट। तो टाइपिंग देने जाइए, बाकी टाइम पे खूब दबा के प्रैक्टिस करिए, बहुत अच्छा होगा। तो आप सभी को बेस्ट ऑफ लक, और सभी लोग टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाइए। मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद।